कौन बोला? गुड आफ्टरनून एवरीवन, माय नेम इज सोनाली बंसल फ्रॉम आई एम करियर गाइड वर्किंग विद अनीस डिफेंस करियर इंस्टीट्यूट पुणे विश्रांतवाड़ी. विल वेट फॉर 5 मोर मिनट्स फॉर मोर पार्टिसिपेंट्स टू जॉइन. मीनवाइल एवरीवन, इफ यू हैव एनी क्वेरीज रिगार्डिंग केवीपीवाई यू कैन मेंशन इन चैट बॉक्स. ऑल्सो देयर आर फ्यू पीपल हियर हु हैव नॉट मेंशन देयर कॉन्टैक्ट नंबर. आई वॉन्ट students name or parent name with their contact number, so please rename yourself. You can mention your name and your contact number. Everyone's contact number should be there compulsory. Ashish Lahane, please rename yourself. Sankalp Bhosle, please rename yourself. Your name and your contact number. Saurabh, please rename yourself. Today's topic is basically KVPY. Can anyone please mention in chat box what is KVPY, the full form of KVPY? So today we are going to learn about KVPY. What is KVPY? Why is KVPY important? What is the syllabus of KVPY? Yeah. And how to fill form of KVPY? What are last dates for same? So also, I'll request everyone to please keep yourself muted. There are many people who have not renamed themselves yet. So I'll please request everyone to rename yourself. There is Pratik. Pratik, please mention your name and number. Saurabh, Sankalp Bhosle, please rename yourself. Pankaj, please rename yourself. We'll wait for 2 more minutes. Can anyone write in chat box what is full form of KVPY? Full form of KVPY. Okay, we'll start today's lecture. So the full form of KVPY is basically Kishore Vigyanik Protsahan Yojana. This is basically scholarship examination which standard 11, standard 12 and first year science students can apply for. This examination is a scholarship examination which can be applied by students who are studying in standard 11, standard 12 and first year science. Okay. So why is KVPY important? If anyone have any question, I'll request please not to unmute yourself. Instead, you can mention in chat box.
You can mention any of your queries in chat box. Okay. So the importance of KVPY is basically to promote the study in research. Nowadays, everything is getting automated, robotics, everything is getting automated. So there is a huge scope in research work in future. So government is trying to make aware that research is very important, and that is the reason they started with this examination, that is scholarship examination, KVPY, from standard 11, and only science students can apply for this. Okay, it identifies students with talent and aptitude. Okay, and helps students to realize their potential. So when you apply for this examination in standard 11th, when you apply for this examination in standard 12th, where does your interest lies in? It lies in engineering field or research or science, where, right? So this helps you to select the right career option in future, because 11th, 12th is okay. But once you take your career after 12th standard, that is your first year, it is very difficult to come back and start your career again. How many of you believe in this? That first year of your admission, first year of your graduation will be your milestone of your career. कितने बच्चे हैं यहाँ पे जो बिलीव करते हैं कि जो फर्स्ट ईयर उनका रहेगा 12th स्टैंडर्ड के बाद जो फर्स्ट ईयर रहेगा दैट विल बी योर माइलस्टोन, करियर बिल्ड करने का एक माइलस्टोन रहेगा. एंड इफ यू कंप्लीट योर फर्स्ट ईयर इनसे बीएससी में कंप्लीट करते हो या बीए में कंप्लीट करते हो या इंजीनियरिंग में कंप्लीट करते हो, उसके बाद अगर जाके आप सोचते हो कि नहीं, दिस फील्ड इज नॉट फॉर मी, ये फील्ड मेरे लिए नहीं है, मेरे लिए शायद कोई और फील्ड ज्यादा सूटेबल रहता, तो क्या पॉसिबल है हम लोगों को वापस से स्टार्टिंग से शुरू करना? यू विल वेस्ट सो मच ऑफ योर टाइम, राइट? एंड ये बहुत क्रूशियल एरिया होता है टू डिसाइड कि आपका जो करियर होता है वो डिसाइड करने का एक बहुत क्रूशियल पॉइंट रहता है ये, राइट? सो आपका जो ये करियर चॉइस है, यू शुड गिव योर सेल्फ टाइम कि आप वेरियस चीजें एक्सप्लोर करो. बहुत सारी स्कॉलरशिप एग्जाम्स होती है, अभी नेक्स्ट मंथ में ओलंपियाड एग्जाम्स के फॉर्म्स आउट होंगे, उसमें स्पेसिफिक होते हैं, स्पेसिफिकली फिजिक्स का ओलंपियाड एग्जाम, स्पेसिफिकली बायोलॉजी का ओलंपियाड एग्जाम, तो बहुत सारे एग्जामिनेशन के फॉर्म आउट होते हैं. सो यू व्हेन यू गो एंड अपियर दिस एग्जामिनेशन, आपको एक पता चलता है कि हाउ वेल यू आर विद दैट सब्जेक्ट. दिस विल ऑल्सो हेल्प यू इन एनडीए प्रिपरेशन और एनी कॉम्पिटेटिव एग्जामिनेशन, फॉर एग्जाम्पल जेई, बिकॉज जेई इज पीसीएम, NDA is PCM more about PCM. So you come to know when you are appearing for these examinations, KVPY is about physics, chemistry. So when you appear for these exams, you come to know how good you are with these subjects and whatever is your target, like NDA, may it be NDA, may it be JEE, या IIM, जो भी आपका टारगेट है उस एग्जाम्स के लिए आप कितने अच्छे से प्रिपेयर्ड हो. अगर आप प्रिपेयर नहीं हो तो आपको और कितने अच्छे से प्रिपेयर करने की जरूरत है, राइट? सो दिस गिव्स यू एक्सपोजर ऑफ दैट थिंग ऑल्सो. सो दैट इज ऑल्सो वन ऑफ द रीजन आपने देनी चाहिए एग्जाम, राइट? एंड दिस इज अबाउट द एलिजिबिलिटी फॉर योर KVPY. So, KVPY जो होती है वो तीन इसमें होती है, एक SX, एक SB, एक SA. So, SA बेसिकली उनके लिए होती है जो 10th पास बच्चे होते हैं, जो अभी 11th स्टैंडर्ड में पढ़ रहे हैं. सो हर साल जो होता है इसमें बहुत सारे रूल्स रेगुलेशंस होते हैं कि बच्चे ने PCM जो है, साइंस एंड मैथ सब्जेक्ट जो है, उसमें मिनिमम 65% स्कोर किया होना चाहिए. And various other criterias होते हैं, but this year because of COVID there is no such criteria. इस बार because of COVID board exams जैसे हुए नहीं, तो government ने इस बार KVPY का जब
फॉर्म ओपन किया है तो ऐसा कोई भी क्राइटेरिया नहीं रखा है. सो दिस इज एडवांटेज फॉर यू. अगर आपका कम परसेंटेज भी है 10th स्टैंडर्ड मैथ्स एंड साइंस में तो भी एडवांटेज है आपके लिए कि यू कैन गो फॉरवर्ड एंड फिल दिस फॉर्म. सो दिस ईयर देर इज नो क्राइटेरिया फॉर 10th स्टैंडर्ड के मार्क्स, राइट? सो यू कैन फिल द फॉर्म फॉर योर एग्जामिनेशन KVPY का, राइट? देन एस एक्स्ट्रा एग्जाम होता है, ये 12th स्टैंडर्ड के बच्चों के लिए होता है. द स्टूडेंट्स हु आर स्टडिंग इन 12th स्टैंडर्ड, राइट, उनका एक मेन क्राइटेरिया ये होता है कि उनका अभी जो बोर्ड एग्जाम होगा कमिंग ईयर, दैट इज अप्रैल 2022 में जो एग्जाम होगा, बोर्ड एग्जाम होगा, उस एग्जाम में मिनिमम उन्होंने 60% स्कोर करना है. यू हैव टू स्कोर योर 60% इन योर 12th स्टैंडर्ड कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स. आर यू विथ मी एवरीवन? आर यू विथ मी? इफ यस प्लीज टाइप यस इन चैट बॉक्स. आपको समझ रहा है मैं जो बता रही हूँ? प्लीज टाइप यस इन चैट बॉक्स. ओके, एंड व्हाट इज KVPY का जो करिकुलम होता है वो क्या होता है? इस बेसिकली ऐसे कोई स्पेसिफिकली प्रिस्क्राइब नहीं है कि यही सिलेबस आएगा, यही स्पेसिफिक यही सिलेबस है और समथिंग. स्टूडेंट्स आर जज्ड ऑन बेसिकली देयर एनालिटिकल स्किल्स, एबिलिटीज, लाइक उनका अंडरस्टैंडिंग. उनका जो साइंस सब्जेक्ट है उसका 10th एंड 11th, अगर आप 11th स्टैंडर्ड में हो तो 11th स्टैंडर्ड तक का जो साइंस सब्जेक्ट है उसका अंडरस्टैंडिंग कितना अच्छा है, उसका कॉन्सेप्ट कितना अच्छे से क्लियर है आपका. या फिर अगर बच्चा 12th स्टैंडर्ड में है, इफ यू आर स्टडिंग इन 12th स्टैंडर्ड, हाउ लाइक यू नो हाउ मच प्रिपेयर यू आर विद द कॉन्सेप्ट, हाउ क्लियर योर कॉन्सेप्ट आर ऑफ साइंस, यू आर टेस्टेड ऑन दैट बेसिस बेसिकली. सो दिस एग्जामिनेशन कैन बी गिवन बाय स्टूडेंट्स हु आर स्टडिंग इन स्टैंडर्ड 11th, स्टैंडर्ड 12th and स्टैंडर्ड फर्स्ट ईयर ऑफ साइंस. ओके, what is the selection process? Selection process is basically you have to apply for written examination. The first step is written examination, which is conducted every year on Sunday, on any of the Sundays. This year it will be conducted on 7th of November. 7th of November the exams will be, right? So advantage of appearing this examination is, if you are, and especially for 12th standard student who are also eligible for NDA examination, right? When you appear for this examination on 7th of November, your NDA examination is on 14th of November. So you come to know which are the topics from science which you need to prepare more. So you have 1 week in your hand and you can concentrate on those topics. आपको पता चलता है कि कौन से टॉपिक्स आपके बहुत अच्छे से प्रिपेयर हो चुके हैं और कौन से टॉपिक्स ऐसे हैं जो आपको और भी अच्छे से प्रिपेयर करने हैं, राइट? सो यू गेट 1 week ऑफ टाइम टू एनालाइज दैट एंड टू प्रिपेयर योरसेल्फ, राइट? सो दिस एग्जामिनेशन विल बी देयर ऑन 7th ऑफ नवंबर दिस ईयर. ओके, एंड देन द सेकेंड स्टेज इज इंटरव्यू. यू आर लाइक यू नो यू आर कॉल्ड फॉर योर व्हेन यू clear your written examination, you are called for interview and there is a short interview with you to understand how is your knowledge, how confident you are about this topics and everything. So there is a short interview for which you are called. Okay, and this is basically, okay, these are the helplines. If you there is any issue, if there are any problems you face with filling up the form, or see, we at ADCI are available for you to help with forms anytime. Even after filling form, if you face any queries, like, you know, many students last year forgot their passwords and everything, we are there to help you anytime. But just to keep you informed, these are the helpline numbers and the email address on which you can contact if you face any problems. Okay. This is basically the skill, the syllabus of KVPY for standard 11th and 12th. SA was for which standard? Anyone in chat box? I mentioned
the eligibility criteria of stream SA and stream SX. So SA was for which standard? Stream SA was for which standard? Anyone is chat box? Okay. SA was basically for 11th standard. So for 11th standard, the syllabus is marking scheme is mathematics. Number of questions are 15, sorry. part one is like, you know, it is 15 questions. Part two is 5 questions. Total marks 25. Physics also similar. Chemistry, biology. So you have approximately 20 questions and 25 marks. Okay. For SB, that is 12th standard. 12th standard is basically there are 30 questions, 40 marks each. That is mathematics, physics, chemistry, and biology. Okay. So this is syllabus. You have your mathematics, physics, chemistry, biology for your KVPY examination. The important dates for KVPY examination. See, I made this PPT yesterday. I made this PowerPoint presentation yesterday. So the examination date, the date of closing of online application form is mentioned 25th of August. But today they have updated their website and today they have mentioned the last date to fill KVPY form is 6th of September. Last date to fill KVPY form is 6th of September. So the forms are open since 12th July. The last date to fill this form is 6th of September and the exam will be conducted on 7th of November. Everyone with me? Everyone is understanding details? Yes, ma'am. Thank you. Okay. And this is like, you know, general instructions before you fill form. So these are general instructions which you should take note of. But like, you know, this is the important thing which you should take care of. The documents which you need to submit while filling up the form. The documents which you need to submit while filling up the form. So what all documents you need to submit is like, you know, your photograph, your passport size photograph, which should be in the size of the photograph should be less than 150 KB. Okay. Signature, which should be less than 80 KB. So how will you submit your signature? Take blank paper, blank white paper. Do your signature on that. Do signature on the plain white paper and I'll always suggest ki aap jab bhi signature kar rahe ho koi bhi form ke liye, not only KVPY form but koi bhi form ke liye aap kabhi bhi agar signature ka scan karke submit kar rahe ho, it should be in dark black colors pen. It should be done with dark black color pen. Reason behind that is ki ye forms jo hote ye pure scan hote, right? There is automated applications jo isko scrutinize karti hai. To agar dark black color ke pen se aap signature karte ho to wo clear rehta hai. Clear rehta hai isliye jo aapka application hai us pe bhi acche se show hota hai. Blue color ka kabhi kabhi miss ho jata hai. So I always suggest to do your signatures with black pen. Okay? तो सिग्नेचर आपको एक प्लेन व्हाइट कलर का पेपर लेना है जिसपे आप सिग्नेचर करोगे, नॉट योर दैट लाइन वाला रूल्ड पेपर्स जो होते हैं ना वो नहीं लेना है, प्लेन पेपर. प्लेन पेपर पे सिग्नेचर करनी है ब्लैक पेन से. यू हैव टू टेक गुड फोटो ऑफ दैट एंड देन यू कैन अटैच. ठीक है. एंड बेसिकली ये आपके डॉक्यूमेंट्स होते हैं जो आपको सबमिट करने होते हैं. ऑल्सो वन थिंग यू शुड कीप इन माइंड व्हाइल फिलिंग अप द फॉर्म, कभी भी आप जब फॉर्म फिल करते हो प्लीज ट्राई टू फिल फॉर्म थ्रू डेस्कटॉप और लैपटॉप. डेस्कटॉप या लैपटॉप से ही आप अपना फॉर्म जो है वो फिल करो. आई गिव यू बेस्ट एग्जांपल. लास्ट ईयर एक बच्चे ने मोबाइल से फॉर्म फिल किया था फॉर एनडीए, राइट? मुंबई सिलेक्ट होने की जगह मदुरई सिलेक्ट हो गया था. एंड
the chances are very less that aapko center correction ka window open right. So it is very difficult agar aapka galti se kuch aur select ho jata hai, it is very difficult for corrections. So while filling up the form, please be very careful. And that is the reason main suggest karungi, kabhi bhi form fill karte ho to desktop ya laptop se fill karo, mobile se mat fill karo, because jo blocks hote hain aapko select karne ke, wo bahut chote chote hote hain. And you never know ki galti se kab kya select ho jaye. So to be on safer side, kabhi bhi aapka jo form hota hai, wo aapne desktop ya laptop se fill karna chahiye. Okay, any questions so far? Anyone, any questions so far? Please, you can mention in chat box. ये जो क्वेश्चन पेपर होता है एमसीक्यू बेस्ड होता है, तो क्वेश्चन इज एमसीक्यू बेस्ड. एनी क्वेश्चन सो फार? हाउ मेनी ऑफ यू लाइक यू नो फ्रॉम द पार्टिसिपेंट्स हैव फिल्ड द फॉर्म? कौन कौन ऐसा है यहाँ पे जिसने ऑलरेडी फॉर्म फिल कर चुके हैं? प्लीज टाइप मी इन चैट बॉक्स. कौन कौन ऐसा है जो ऑलरेडी फॉर्म फिल कर चुके हैं? नो वन? किसी ने भी फॉर्म नहीं फिल किया? किसी ने अटेम्प्ट भी नहीं किया फॉर्म फिल करने का? सी वन मोर इम्पोर्टेंट रीजन व्हाई यू शुड अप्लाई फॉर केवीपीवाई एग्जामिनेशन इज बेस्ड ऑन केवीपीवाई स्कोर्स यू गेट एडमिशन इन आईसर ऑल्सो. एनी वन कैन मेंशन full form of ICER please in chat box. What is ICER? What is ICER? Double ISER. ICER kya hota hai? Anyone in chat box, what is ICER and full form of ICER? What is full form of ICER? See, let's keep this interactive. I am doing from one, like, you know, main information de rahi hu, but there is no response. So I'm not sure. Are you understanding or not? So let's keep it interactive session. If you have any queries related to ICER or any other course also, you can feel free to talk to me. You can mention your queries on chat box. आपके through हो सकता है कि दूसरे बच्चे जो हैं उनकी भी queries clear हो जाए, right? So please, if you have any queries related to any course, you can mention in chat box, especially KVPY or ICER. What is full form of ICER? And let's keep this interactive so that even I have interest, like, you know, to give you more information on this. Okay, so I have received many messages. Yes, the full form of ICER is Indian Institute of Science Education and Research. This is into research work again in science. There are total 7 ICERs in India, from which one is in Pune. So like, you know, ICER is your graduation. After 12th standard, you can take admission in ICER, that is double ISER, Indian Institute of Science Education and Research. If you want to make your career in research work, there is a lot of research requirements in market, not only related to, like, you know, chemicals or medicines or something. There are a lot many things. Research is a huge topic. Bahut sare specializations hote hain research mein. Sirf medicine ek nahi hota ya biology ek nahi hota, bahut kuch hai jisme research work kiya jata hai, right? तो बहुत रिक्वायरमेंट है, आगे करियर ऑप्शन बहुत अच्छा है रिसर्च का. तो अगर आपको रिसर्च वर्क में अपना करियर करना है तो ICER इज द बेस्ट प्लेटफॉर्म फॉर यू. दिस इज वन ऑफ द बेस्ट इंस्टीट्यूट इन इंडिया. तो अगर आपको ICER में एडमिशन चाहिए अगर आपको ICER में एडमिशन चाहिए तो 3 तरीके होते हैं जिससे आप ICER में जा सकते हो. वन इज बेस्ड ऑन KVPY एग्जामिनेशन. KVPY का आप एग्जामिनेशन देते हो, उसमें आपका जो स्कोर है वो कंसीडर किया जाता है
फॉर आईसर का एडमिशन आफ्टर योर 12th स्टैंडर्ड, राइट. सेकेंड इज जेईई. आप जब जेईई की एग्जाम देते हो उसमें जो मार्क्स आप स्कोर करते हो उसके बेसिस पे भी आपको एडमिशन मिलता है आईसर में. एंड थर्ड इज आईसर का खुद का एप्टीट्यूड टेस्ट होता है. दे कंडक्ट देयर ओन एप्टीट्यूड टेस्ट, सो यू गेट एडमिशन थ्रू दैट ऑल्सो, राइट. सो दिस इज आफ्टर 12th स्टैंडर्ड. सो केवीपी वाई इज इम्पॉर्टेंट फॉर टू थ्री थिंग्स. वन इज यू कम टू नो वेर डू यू स्टैंड बाय गिविंग दिस एग्जामिनेशन बिकॉज द सिलेबस इज सेम पीसीएम, राइट. PCM is important for your JEE examination. If you want to go for technical entrance, PCM is important for your NDA examination. So PCM is important for various things. So one is you understand how, what is your understanding level in this subject and how well you need to prepare for your future examination is one thing. Second thing, if you score good, you can get admission in ICER, IISER, ICER, that is Indian Institute of Science, Education and Research. Third is scholarship amount. Can anyone mention in chat box ki aap, how much scholarship amount do you get through KVPY examination? Anyone? Kisi ne read kiya hai kabhi? Google karne ki koshish ki hai kabhi? Ki kitna amount aapko, scholarship amount kitna milta hai aapko? Yes, there are few replies which are coming in. I'm waiting for few more. Okay. The scholarship amount which you get is like, you know, till your graduation, you get 5,000 rupees monthly. 5,000 rupees monthly. And yearly, you can get, means like, you know, 5,000, you can select month, and 20,000 rupees yearly. So that is a huge amount. Till graduation and masters, you get this. Then first year se jo hai 7,000 rupees monthly. When you're in first year of your graduation, 7,000 rupees monthly. So this is a huge amount which you can earn. Like, you know, aapko government se agar paise mil rahe hain to study, why not to go for that? Why not to take that opportunity? So if you qualify, this 5,000 monthly is a huge amount, right? So this is a benefit. One, you get scholarship amount, which is 5,000 rupees monthly. Second, you can, if you score good, you can get admission in ICER. Third, anyone in chat box? I've mentioned already. Anyone in chat box? What is advantage of KVPY? Yes, you understand your understanding level of PCM subject and how much well you need to prepare for your further examinations, right? And the application for the application fees for this is only 1250 rupees for open category and 625 rupees for reservation cars. 1250 rupees for open category. The fees for filling up the form, applying for the form is 12,050 rupees for open category and 625 for if you fall under caste, reservation caste, right? So this is the fees, application fees, which you need to pay. This is the registration form. When you log in on the website, official website, you get this form, this registration details. You need to fill your details like your full name, a full name, birth date, and then your year in which you have the year in which you have cleared your examination. Your stream. Stream is basically SAX, SX, and SB. It's basically you are in 11th standard, your 12th standard, or your first year student, right? So you need to fill this form. You need to fill this details. Ye jo details hoti hai, please fill always any form, not only this form, koi bhi form agar aap bhar rahe ho, please capital letters mein bharo.
द फुल नेम लाइक माय नेम इज सोनाली बंसल, तो मैं कैपिटल लेटर्स में सोनाली बंसल फुल ये जो नेम है वो कैपिटल लेटर्स में भरो, बेटर रहता है, एरर्स थोड़े से कम होते हैं, राइट? तो कभी भी आप फॉर्म फिल कर रहे हो, नॉट ओनली दिस फॉर्म, कोई भी फॉर्म अगर आप फिल कर रहे हो तो वो कैपिटल लेटर्स में भर रहा हूँ. सो दिस इज द एस एक्स एक्चुअली 12th स्टैंडर्ड के लिए रहता है, एस ए होता है फॉर 11th स्टैंडर्ड. सी इट इज मेंशनड आल्सो हियर. Say this. Joining in class 11th, right? So S X होता है उनके लिए जो 12th standard में है, but S A होता है for students who are 11th standard. Okay? So while filling up the form, please be very careful because एक गलत इंफॉर्मेशन के लिए आप एग्जाम क्लियर भी कर लेते हो, बट बाद में जब आपके डॉक्यूमेंट्स जो है वो वेरीफाई होते हैं उसमें कुछ भी लाइक आपका स्पेलिंग भी अगर गलत आया या कुछ, तो उसकी वजह से आपका बहुत अच्छा चांस जा सकता है. आई विल टॉक टू सर, आई एम नॉट श्योर वी विल बी शेयरिंग दिस पीपीटी और नॉट, बट आई विल टॉक टू सर एंड लेट्स सी. आपको कोई भी क्वेरीज है तो आई मेंशन माय कॉन्टैक्ट नंबर, यू कैन फील फ्री टू कॉन्टैक्ट अस. एंड ऑफिस में भी वी हैव स्पेशल टीम जो सिर्फ फॉर्म्स भरते हैं, तो यू इफ यू आर इन लाइक यू नो इफ यू कैन कम डाउन टू ऑफिस, हम लोग आपको फॉर्म फिल करने में भी हेल्प कर देंगे. ऑल द फॉर्म्स आर फिल्ड लाइक यू नो फ्रॉम ऑफिस, तो देर इज अ सपोर्ट इन ऑफिस. आप ऑफिस आते हो तो हम लोग आपके साथ बैठ के पूरा फॉर्म फिल करने में हेल्प कर देंगे आपकी, राइट? Then these are other details you need to fill is like your mobile number, confirm mobile number, say email address and all. Email address is basically, I have already announced in my previous lecture, but if you have missed, मैं आज वापस से आपको information देती हूँ. एक email address अपना बना लो जो सिर्फ education के related रहेगा, जिसपे आप और कोई भी communication नहीं करोगे. बहुत सारे बच्चे क्या करते हैं मैं बताती हूँ, NDA का जब form fill करते हैं तब मम्मी पापा का ईमेल एड्रेस यूज करते हैं. ज्वाइन इंडियन आर्मी पे जब लॉगिन करते हैं, अपने आप का लॉगिन करते हैं, तब कोई दूसरा ही खुद का ही कोई ईमेल एड्रेस यूज करते हैं. केवीपीवाई का फॉर्म फिल करते हैं तब बहन भाई का किसी का ईमेल एड्रेस यूज करते हैं. तो यू डोंट हैव टू यूज, यू शुड नॉट यूज सो मेनी ईमेल एड्रेसेस. एक ईमेल एड्रेस कोई भी बना लो अपना, एंड वही ईमेल एड्रेस जो रहेगा आपके जितने भी एडुकेशन के रिलेटेड कम्युनिकेशन है उसके लिए वही ईमेल एड्रेस, एक सोलो वही एक ईमेल एड्रेस आप यूज करोगे हर एक चीज के लिए. कोई भी एग्जामिनेशन फॉर्म, कोई भी एंट्रेंस एग्जाम का फॉर्म भरना है, या कभी भी कोई भी आपको डॉक्यूमेंट्स जो है एडुकेशन के रिलेटेड अगर कोई डॉक्यूमेंट है वो एक्सचेंज करने हैं, तो उसी ईमेल एड्रेस से होना चाहिए. तीन तीन चार चार ईमेल एड्रेसेस प्लीज यूज मत करो, बहुत ज्यादा कंफ्यूजन हो जाता है आगे जाके. एंड डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन और ये जब होता है तभी भी बहुत ज्यादा प्रॉब्लम हो जाती है. फिर वो पापा से पापा का ईमेल एड्रेस यूज किया है तो पापा से ओपीटी मंगवाओ, तब तक वो ओपीटी का जो टाइम लिमिट हो जाता है वो खत्म हो जाता है. फिर वापस से न्यू ओपीटी के लिए हम लोग रिक्वेस्ट करते हैं, देन पापा को कॉल करने का, पापा ओपीटी आएगा देना एंड ऑल. सो दैट इज टू लेंथी प्रोसेस. अपना एक ईमेल एड्रेस बना लो एंड वही ईमेल एड्रेस एडुकेशन के रिलेटेड जितना है वो सबके लिए यूज होना चाहिए, इज वन थिंग. सेकेंड थिंग, जो भी आपके डॉक्यूमेंट्स हैं इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स लाइक योर 10th स्टैंडर्ड का मार्कशीट, आपका डोमिसाइल सर्टिफिकेट, आधार कार्ड का कॉपी एंड ऑल, वो सब ईमेल एड्रेस पे सेव कर लो. हर एक डॉक्यूमेंट जो है ईमेल एड्रेस अच्छा सा स्कैन करो, पीडीएफ बनाओ अच्छे से या जेपीजी फाइल बनाओ एंड उस ईमेल एड्रेस पे सेव कर लो, ताकि कभी भी अगर आपको कोई भी फॉर्म फिल करना है, ऑफिस से करना है, घर से करना है, पापा मम्मी के ऑफिस से करना है, कहीं से भी करना है, बस वो ईमेल एड्रेस ओपन करो, डाउनलोड करो डॉक्यूमेंट एंड यू फिल द फॉर्म. इट इज वेरी इजी प्रोसेस, नहीं तो बहुत ज्यादा लेंथी प्रोसेस हो जाता है. पेरेंट्स को कॉल करो, ये डॉक्यूमेंट मंगाओ, देन ये डॉक्यूमेंट आया तब तक सेशन खत्म हो गया, देन वी आर सर्चिंग फॉर अनदर डॉक्यूमेंट्स. इट इज
इट शुड बी वेरी सिस्टमैटिक. आप एक जब फॉर्म फिल करने बैठते हो उसके पहले आपके पास सब डॉक्यूमेंट्स आपके होने चाहिए, राइट. सो ईमेल एड्रेस जो है यहाँ पे, मेक योर वन कॉमन ईमेल एड्रेस फॉर ऑल द एजुकेशन पर्पस जो आप यूज करोगे. एंड पासवर्ड भी जो आप रखोगे इट शुड बी वेरी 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 सिंपल. लास्ट ईयर का ही हमारा एक्सपीरियंस है, नॉट वन नॉट टू, देर वर 8 to 10 स्टूडेंट्स जो अपना पासवर्ड ही भूल गए. हर एक ईमेल एड्रेस के लिए, हर एक फॉर्म के लिए अलग अलग पासवर्ड रखते हैं. कंफ्यूजन हो जाता है जब हॉल टिकट डाउनलोड करने का टाइम आता है तब पासवर्ड ही याद नहीं आता. सो दैट इज वेरी रॉन्ग. व्हाट आई प्रिफर इज कीपिंग पासवर्ड एज पी कैपिटल PASS@123. इसमें क्या हो जाता है, 8 कैरेक्टर से ज्यादा भी हो जाता है. कैपिटल PASS@123. इससे क्या हो जाता है, कैपिटल लेटर भी हो जाता है, स्मॉल लेटर भी हो जाता है, स्पेशल कैरेक्टर जो है एट द रेट वो भी हो जाता है, 1, 2, 3 न्यूमेरिक भी हो जाता है, एंड 8 कैरेक्टर का होना चाहिए मिनिमम पासवर्ड. तो 8 कैरेक्टर से भी ज्यादा हो जाता है. तो पूरा जो पर्पस होता है पासवर्ड का, एंड दिस पासवर्ड इज एक्सेप्टेड इन ऑल, लाइक यू नो, आप ज्वाइन इंडियन आर्मी पे करो या ज्वाइन इंडियन नेवी, कोस्ट गार्ड, टेरिटोरियल आर्मी, किसी पे भी करो तो यह पासवर्ड जो है वो एक्सेप्ट होता है, राइट. तो एक ही पासवर्ड रहता है आपका हर एक पोर्टल पे, आगे चल के कंफ्यूजन भी नहीं होता, एंड हॉल टिकट के बाद स्पेशली. तो प्लीज फॉलो दिस इंस्ट्रक्शंस की ईमेल एड्रेस एक कॉमन रहे, पासवर्ड आपका जो है वो बहुत आसान वाला पासवर्ड रहे, राइट. एनी क्वेश्चंस सो फार, अभी तक जो भी एक्सप्लेन किया उसमें किसी को भी कोई भी क्वेश्चंस? प्लीज यू कैन मेंशन इन चैट बॉक्स किसी को भी कोई भी क्वेश्चंस है तो. जब आप ये इतना एप्लीकेशन फॉर्म कर देते हो एंड आप सबमिट करते हो तो आपका एप्लीकेशन नंबर आता है. प्लीज चेक फोटो और स्क्रीनशॉट ऑफ दैट एप्लीकेशन नंबर एंड सेव विथ यू. कभी भी आपका जब भी आप कोई फॉर्म भरते हो एंड एप्लीकेशन नंबर जनरेट होता है, प्लीज सेव दैट, टेक अ फोटो ऑफ दैट और स्क्रीनशॉट ऑफ दैट एंड सेव दैट फोटो. जैसे मैंने बताया कि कोई भी एक ईमेल एड्रेस बना लो एंड उस पर आप आपके एजुकेशन के रिलेटेड कोई भी अगर इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट है उस पर सेव करके रखोगे तो वो आपके मेल पे सेव करके रखो. वो जो फोटो आपने क्लिक किया है ऑफ योर एप्लीकेशन नंबर वो आपके ईमेल एड्रेस पे सेव करके रखो, इस फर्स्ट थिंग. जब पेमेंट हो जाता है तो आपको स्क्रीन आता है कि यू हैव मेड द पेमेंट सक्सेसफुली, द पेमेंट इज बीन मेड सक्सेसफुली. उसका भी हमेशा स्क्रीनशॉट लेकर रखना चाहिए. ट्रांजैक्शन आईडी भी आता है कभी कभी, सिर्फ इतना ही मैसेज आता है कि द पेमेंट इज डन सक्सेसफुली और समथिंग, उसका भी स्क्रीनशॉट लेकर कभी भी रखिए एंड वो अपने ईमेल एड्रेस पे अटैच करके रखिए. लास्ट ईयर वी फेस्ड प्रॉब्लम विद 1 or 2 किड्स जिनका पेमेंट हम लोग कर चुके थे, बट हॉल टिकट डाउनलोड करने के टाइम पे दिखा रहा था कि पेमेंट आपका हुआ नहीं है. लकीली वी हैड दैट स्क्रीनशॉट्स, तो हम लोग ने वो स्क्रीनशॉट अटैच किया मेल पे. वी रिप्लाइड टू देम ऑन द ईमेल एड्रेस जो मैंने सेकंड स्लाइड पे आपको बताया था, एंड लाइक दैट वी गॉट हिज हॉल टिकट एंड ही कुड अप्लाई फॉर द एग्जामिनेशन. तो कभी भी एप्लीकेशन नंबर, पेमेंट डिटेल्स का जो होता है, पेमेंट सबमिट होने के बाद जो सक्सेसफुल का मैसेज आता है उसका स्क्रीनशॉट लेके ईमेल एड्रेस पे सेव किया कीजिए. सी लीविंग सर्टिफिकेट पे अगर आप ये भी एक बार चेक कर लीजिए कि आपके जितने डॉक्यूमेंट्स हैं. लीविंग सर्टिफिकेट इज वन थिंग, बट यू शुड, व्हाट यू शुड डू इज लीविंग सर्टिफिकेट, योर मार्कशीट्स, आपका बर्थ सर्टिफिकेट, डोमिसाइल सर्टिफिकेट सब एक साथ रखिए. सब पे एक ही स्पेलिंग है ना, आपके नाम की स्पेलिंग, आपके पापा के नाम की स्पेलिंग, मम्मी के नाम की स्पेलिंग, सब इस पे स्पेलिंग एक ही है ना, प्लीज चेक कर लीजिए. नहीं है तो प्लीज करेक्शन के लिए अभी से ही एफिडेविट, एंड देर इज लॉन्ग प्रोसेस,
वो अभी से ही अप्लाई करना शुरू कर दो, क्योंकि आप जब सिलेक्ट हो जाते हो एंड जब डिस्क्रिपेंसी आती है कि यहाँ पे कुछ है उस डॉक्यूमेंट पे कुछ है, तब आपको एफिडेविट के लिए भागना पड़ता है. सो बेटर इज कि आप अभी से ही आपके जितने डॉक्यूमेंट्स है उस पर करेक्शन करा के ले लो. आपका बर्थडे चेक कर लो, हर एक डॉक्यूमेंट पे सेम है ना. लाइक यू नो दिस इज रियल फैक्ट कि बहुत सारे स्टूडेंट्स ऐसे प्रॉब्लम फेस करते हैं. बहुत सारे बच्चों का नाम का स्पेलिंग किसी पे कुछ होता है, पेरेंट्स के नाम का या बर्थ डेट का या फिर कोई भी डिटेल्स से. कास्ट जो होती है, कास्ट का भी बहुत सी बार डिफर हो जाता है डॉक्यूमेंट्स में. तो प्लीज चेक ऑल दिस थिंग्स. एंड कुछ भी अगर कहीं पे मैच नहीं हो रहा है तो अभी से ही एफिडेविट करना पड़ता है उस सब चीज के लिए. एफिडेविट करके आपका प्रोसेस जो है वो राइट करा लीजिए, सो दैट इफ यू गेट सिलेक्टेड इन फ्यूचर फॉर एनी एग्जामिनेशन. और कैसे होता है ना कि जब एग्जामिनेशन में कोई एग्जामिनेशन में सिलेक्ट हो जाते हो, वो आपको ज्यादा टाइम नहीं देते डॉक्यूमेंट सबमिट करने के लिए. हार्डली 1 वीक का टाइम मिलता है आपको आपके डॉक्यूमेंट सबमिट करने के लिए. 1 वीक में एफिडेविट और वो सब करा के लेना बहुत ज्यादा डिफिकल्ट हो जाता है. सो बेटर इज कि अगर हमें आज पता है कि हमारे कोई डॉक्यूमेंट पे मिस्टेक्स है, तो उसको अभी से ही हम लोग करेक्शन के लिए अप्लाई कर दें. राइट, एनी मोर क्वेरीज किसी को, प्लीज यू कैन मेंशन इन चैट बॉक्स रिगार्डिंग केवीपीवाई, आईसर और एनी अदर एग्जामिनेशन. कोई भी एग्जामिनेशन फॉर्म के बारे में भी आपको कुछ पूछना है, कोई कोर्स के बारे में आपको कोई कंफ्यूजन है, आप वो भी पूछ सकते हो इन चैट बॉक्स. सी बेसिकली बुक्स फॉर केवीपीवाई जो हम लोग यूज करते हैं, दैट इज एनसीईआरटी की ही बुक यूज करते हैं. एंड दिस विल बी टॉट टू यू इन क्लासेस एंड वो पीपीटी भी जो है टीचर्स आपके साथ शेयर करेगी. यू जस्ट नीड टू लाइक यू नो कम्युनिकेट टू टीचर्स वंस कि आपने केवीपीवाई का फॉर्म भरा है. एंड मेक श्योर दिस इज कंपल्सरी फॉर ऑल द स्टूडेंट्स ऑफ अनीस डिफेंस करियर इंस्टीट्यूट टू फिल केवीपीवाई फॉर्म. ऑल द स्टूडेंट्स ऑफ अनीस डिफेंस करियर इंस्टीट्यूट 11th एंड 12th स्टैंडर्ड, it is compulsory for you to fill this form. Okay? तो books जो है एक बार आप teacher से भी बात कर सकते हो directly कि KVPY के लिए teachers कौन से book refer कर रही है. बट जहां तक मेरी information है NCERT की जो book है वही use करते हैं हम लोग. Yes. Any more questions? There is Farana ma'am in class. You can contact her if you have any queries related to syllabus or anything. Sadaf ma'am hai, aap unko contact kar sakte ho lectures ke related. Yes. Ma'am, NTV cast ko kuch to consulting karna fees mein. 625 rupees hai form ke liye. Option mein nahi dikha raha hai ma'am. ओके, आप प्लीज अनूप से अनूप को कांटेक्ट करिए ना क्लास में. आप अनूप से मिलिए ऑफिस में, वो आपको हेल्प कर देगा फॉर्म फिल करने के लिए. ठीक है. नहीं, अनूप भैया ने बोला था कि 1200 रुपीज है. ओके, आई विल बी जॉइनिंग ऑफिस टुमारो. मैं कल आकर करवा देती हूँ आपका. ओके मैम, थैंक यू. मीट मी एट 11 o'clock अप्रोक्सिमेटली. 11 o'clock. ठीक है. देर इज फराना मैम, देर इज सदफ मैम इन ऑफिस, तो आप उनसे कॉन्टेक्ट कर सकते हो सिलेबस के लिए, बुक्स के लिए, स्पेशल लेक्चर्स के लिए ऑन केवीपीवाई, क्योंकि ये जो एग्जाम रहेगी ये 7th of November को रहेगी. तो अगर आपको केवीपीवाई की सिलेबस एग्जाम्स एंड इसके रिलेटेड बुक्स के रिलेटेड कोई भी क्वेरीज है, तो आप फराना मैम एंड सदफ मैम से कॉन्टेक्ट कर सकते हो ऑफिस में. दे विल हेल्प यू आउट विथ दिस. ओके, सो आई होप बुक्स का जो क्वेश्चन था वो आपका क्लियर हुआ है. Any more questions? Anyone in chat box ki KVPY ke 3 important reasons hote hain jiske liye aapne KVPY deni chahiye. Please mention in chat box kya hote hain wo.
why you should apply for KVPY examination. Yes, to know your understanding level in the subject. जो भी आपके subject है PCMP, उसमें आपका कितना अच्छा understanding level है वो समझने के लिए you can give examination. Anyone else की और क्या reasons होते हैं? हमने ICER के बारे में बात की है. So for ICER, if you want admission in ICER, that is Indian Institute of Science Education and Research, you want to make your career in research, you can fill this form, right? So ICER एक होता है जिसके लिए आप भर सकते हो, and obviously the scholarship amount. Government से अगर हम लोग कुछ financial aid मिल रहा है, why not to take that? Yes, it provides admission not only in ICER but various top institutes of India. Yes, like IISc. What is full form of IISc? Anyone in chat box? What is full form of IISc? After 12th standard, 12th science, there are many opportunities you can go for career option, as career options, right? So you should know ki aap kya kya kar sakte ho, kahan kahan, and aapka strength jo hai, aap kis cheez mein acche ho, aapka strength kya hai, and aapke wo strength ke hisab se kaun se colleges hai India mein. See, being a career counselor, I'll suggest one thing, going in any XYZ company, any XYZ college for your graduation will not give you good job opportunities after your graduation. Koi bhi college se graduation complete karna will not give you good opportunities. The important thing is, jahan pe bhi aap aapke 3 saal of graduation ya 4 saal of graduation invest kar rahe ho, your time, money, energy, jahan pe bhi aap invest kar rahe ho, aapko wahan se us college se kya mil raha hai? What are the inputs you are getting from those colleges, right? तो वो बहुत इंपॉर्टेंट होता है. अगर वो 3 साल में आप ऐसे ही जाते हो, अपना ग्रेजुएशन बस डिग्री के लिए करके आते हो, सीखा कुछ नहीं, तो आगे जो है वो चैलेंजेस बहुत ज्यादा डिफिकल्ट हो जाएंगे, क्योंकि कंपटीशन इतना ज्यादा है मार्केट में. एंड इफ यू वांट टू सर्वाइव एंड विद गुड प्रोफाइल, इफ यू वांट टू सर्वाइव यू हैव टू वर्क हार्ड. एंड आपको ऐसे कॉलेजेस की जरूरत होगी जहां पे एक तो प्लेसमेंट सेल अच्छा हो. हेलो. Yes, ma'am. Okay, so any more questions? Any more queries? IISc ka full form is, yes, Indian Institute of Science, Bangalore. Not only Bangalore, there are many institutes in India, Indian Institute of Science. So like, you know, there are many branches. So like, you can get admission in these colleges also based on KVPY marks. The examination date is 7th of November. But the last date for examination form is changed. Previously, it was 25th of August, but now last date to fill KVPY form is 6th of September. मैम, अगर कोई स्टूडेंट ऐसे हैं जिन्होंने 12th का एडमिशन 12th का एग्जाम दे दिया है, लेकिन अभी फर्स्ट ईयर में एडमिशन नहीं लिया है. एक्चुअली कैसे है ना कि आप जब फॉर्म फिल करते हो, यू हैव टू मेंशन आपके कॉलेज का नाम,
कॉलेज का नाम मेंशन करना पड़ता आपको है। आपकी कॉलेज का नाम मेंशन करना पड़ता है। तो जिन्होंने अभी तक कॉलेज में एडमिशन नहीं लिया वो लोग नहीं भर पाएंगे फॉर्म। 6th of September इज द लास्ट डेट फॉर एग्जाम एप्लीकेशन फॉर्म। ये 25th of August जो था वो अभी एक्सटेंड हो चुका है 6th of September तक। तो यू हैव टाइम इन योर हैंड, 10 दिन है अभी। तो 10 दिन में जो है वी कैन एटलीस्ट प्लान कि क्या आगे अपॉर्चुनिटीज हो सकती है, कॉलेज का एडमिशन लेना है नहीं लेना है, कैसे कहाँ, एंड उसके बेसिस पे आप डिसाइड कर सकते हैं कि, क्योंकि जब आप फॉर्म फिल करते हो आपको कॉलेज का नाम कंपल्सरी मेंशन करना पड़ता है। देयर इज नो अदर ऑप्शन इन दैट। ओके, नो मोर क्वेश्चंस। आई एम एक्सपेक्टिंग ऑल द स्टूडेंट्स अटेंडिंग दिस लेक्चर टू फिल देयर फॉर्म ऑफ KVPY बाय टुमारो। अगर कोई भी क्वेरीज है तो यू कैन फील फ्री टू कॉन्टैक्ट अस एनी टाइम, एंड लाइक यू नो वी हैव सपोर्ट स्टाफ इन अनीज अकेडमी, सो दे आर रेडी टू हेल्प यू एनी टाइम। आई एम ऑल्सो मैंशनिंग माई कॉन्टैक्ट नंबर, तो अगर आपको कुछ भी डिटेल्स है चाहिए तो आप कॉल कर सकते हो। You can contact on this number anytime. Okay, so this is my contact number. If you have any queries anytime, you can feel free to contact on this number. And the last date to fill this form is 6th of September. आपका कॉलेज में एडमिशन होना जरूरी है, 11th स्टैंडर्ड स्टूडेंट स्पेशली। अगर आपने अभी तक एडमिशन नहीं लिया है प्लीज कंप्लीट योर प्रोसेस ऑफ कॉलेज एडमिशन बिफोर 6th of September एंड फिल दिस फॉर्म। इट इज कंपल्सरी टू ऑल द अनीज डिफेंस करियर इंस्टीट्यूट स्टूडेंट्स टू फिल दिस फॉर्म। ओके, थैंक यू सो मच, गुड डे। एंड हो गया मीटिंग। अरे मीटिंग खत्म हो गया भाई, 5 बज गए, 2 मिनट बाकी।